व्हाट्सअप ड्राइव थ्रिल्स, वेलकम बैक टू फेवरेट यूट्यूब चैनल ड्राइव थ्रिल। दोस्तों, आज जो मैं गाड़ी आप लोगों के लिए लेके आया हूँ वो बहुत ज़्यादा फेवरेट है हम जैसे नौजवानों के लिए, क्योंकि मेरे साथ जो गाड़ी खड़ी है ये फोर्ड रैप्टर है और ये इसकी फर्स्ट जनरेशन जो 2014 के बाद से XLT वेरिएंट आया था वो है। फोर्ड की थोड़ी सी बैक हिस्ट्री मैं बता दूं, फोर्ड जो है सबसे ज़्यादा गाड़ियाँ मैन्युफैक्चर करने वाला और बेहतरीन गाड़ियाँ मैन्युफैक्चर करने वाला अमेरिकन ब्रांड है। और जो F सीरीज़ है इसकी वो 1948 से लेके अब तक आ रही है। अब तक रैप्टर की F-150 सीरीज़ की 14 जनरेशन आ चुकी हैं, लेकिन 2010 में फोर्ड ने रैप्टर सीरीज़ को अनाउंस किया था जिसमें अब तक 3 जनरेशन आ चुकी हैं, 2010 से लेके 2014 तक। उसके बाद जब रैप्टर क्लोज़ हुआ था XLT और XL सीरीज़ अनाउंस की थी, फिर 2017 में दोबारा से सेकंड जनरेशन इसकी आई थी जो 2020 तक गई थी, फिर 2021 में इसकी एक थर्ड जनरेशन आई थी। तो जिसका हम रिव्यू करें 2016 मॉडल है, XLT वेरिएंट है। बात थोड़ी सी मैं बताता चलूँ, दुनिया में जितनी पिकअप ट्रक्स बनते हैं उनमें सबसे जो यूज साइज़ का पिकअप ट्रक है वो फोर्ड रैप्टर ही कहलाता है। इसके जो कंपटीटर आते हैं जिसमें टंड्रा आ जाता है, सिल्वराडो आ जाता है या रैम आ जाता है, लेकिन उन सब में इसका साइज़ सबसे बड़ा होता है। इंजन साइज़ के लिहाज से भी देखा जाए, पावर के लिहाज से भी देखा जाए और साइज़ के लिहाज से भी देखा जाए। बैक की बात करते हैं तो इसको मैं बताता चलूँ, जो इसकी पावर है ये मोस्टली जो अमेरिकन मार्केट या कनेडियन मार्केट में ट्रेलर जो आप पुलिंग के लिए यूज़ होता है, जिसमें जो कंस्ट्रक्शन कंपनीज़ हैं वो मोस्टली जो ट्रेलर्स के साथ लगा सकते हैं, या अगर आपने वोकेशनल ट्रेलर जो जिसे हम RV भी बोलते हैं वो भी इसके साथ यूज़ कर सकते हैं। हम बात कर लेते हैं इसके फ्रंट लुक के बारे में। फ्रंट लुक में आपको बहुत ही खूबसूरत एक ग्रिल मिलती है जिसमें फोर्ड की बैजिंग है और इसको हम डायमंड कट ग्रिल कहते हैं। ब्लैक कलर की, मैट ब्लैक कलर की है। इसकी लाइट की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो लाइट आप देख सकते हैं F शेप है या सिग्मा शेप, दोनों आप लोगों को देखने को मिलता है। और बहुत ही खूबसूरत से DRL जिसमें आपको मिलते हैं जो पार्किंग लाइट्स के साथ जो येलो इसके साथ देख सकते हैं, जो सेंटर में 3 येलो लाइट्स और 2 आपकी जो इंडिकेटिंग लाइट हैं, बहुत ही खूबसूरत लुक देती हैं इसको। DRLs बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। इसमें नीचे आ जाते हैं तो फॉग लैंप्स मिलते हैं आपको, जो कि हैलोजन फॉग लैंप्स है जिनकी पावर बहुत ज़्यादा है, जो आपके जो क्योंकि ये ऑफ रोडिंग व्हीकल है तो ऑफ रोडिंग के लिए आपको ज़्यादा चीज़ें देखने के लिए, जो फ्रंट का जो पाथ है उसको देखने के लिए आपको लाइट ज़्यादा चाहिए होती है। जो मॉडिफिकेशन होती है इसमें आप इसको बार लाइट भी इंस्टॉल कर सकते हैं। ये आपको इस तरह की मॉडिफिकेशन के लिए जगह भी प्रोवाइड करती है फोर्ड, और इसमें इलेक्ट्रिफिकेशन के लिए आपको पॉइंट्स भी मिल जाते हैं। बाकी बात कर लेते हैं इसके बम्पर के बॉडी कलर और मैट ब्लैक के साथ बहुत ही खूबसूरत सा एक बम्पर आपको मिलता है जिसमें 2 आपको हुक्स मिल जाते हैं, जिसमें आपको अगर आपने ये गाड़ी किसी को टो करनी हो या गाड़ी ख़राब हो गई है उसको टो करने के लिए आपको इस्तेमाल कर सकते हैं, या इसके साथ कोई और ट्रेलर वगैरह बांधने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बात कर लेते हैं इसके बोनट की। बोनट में आपको 2 यूज साइज़ की करैक्टर लाइन्स मिलती हैं जो कि इसकी नोज़ को इन्हांस करती हैं। और साइज़ इसका मैं आप थोड़ा सा कंपैरिजन बता दूं, साइज़ देख सकते हैं आप कितना यूज है कि मैं इसके साथ यहाँ पे भी खड़ा हूँ तो मेरे से भी ये थोड़ा सा चौड़ाई में ज़्यादा है, तो बहुत यूज साइज़ का है। तो अब आ जाते हैं दोस्तों इसकी साइड प्रोफाइल की तरफ। साइड की तरफ बात कर लेते हैं तो इसमें बीड लॉक रिम्स आते हैं जो कि फोर्ड में स्टार्टिंग में दिए गए थे। इनका फ़ायदा ये होता है कि क्योंकि ये ऑफ रोडिंग व्हीकल है तो ऑफ रोडिंग के लिए दोस्तों बीड लॉक रिम्स सबसे बेहतरीन रहते हैं कि अगर आपको पथरीला कोई जगह है तो ये रिम्स जो हैं आपके टायर के साथ अलग नहीं होते। तो 20 इंच के बीड लॉक रिम्स आते हैं विद 20 इंच के टायर जो आपको मिलते हैं और बहुत ही खूबसूरत हैं। इसमें फेंडर की बात कर ले F-150 की बैजिंग मिलती है। और इसमें साइड पे आ जाते हैं तो आप लोगों को यहाँ पे एक दोनों जो आपके साइड मिरर्स हैं उसमें आपको बीम लाइट्स मिलती हैं जो कि आपके साइड पाथवे को, बल्कि इसको आप बीम लाइट से ज़्यादा बहुत हैवी किस्म की होती हैं कि इसमें आपको अच्छा खासा नज़र आ जाता है अगर आप इसको रात को ऑन करते हैं तो साइड की क्लैरिटी देखने के लिए आपको ये दोनों लाइट्स मिलती हैं। एंटीना मिल जाता है आपको आपके बोनट के ऊपर फेंडर के साथ। डोर की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो डोर का साइज़ आप देख सकते हैं, मेरे से भी बड़े साइज़ का डोर है। और ग्राउंड क्लियरेंस की बात तो मैं इसमें करूँगा नहीं, वो एक मजाक हो जाएगा क्योंकि गाड़ी बनी ही ऑफ रोडिंग के लिए है। तो पीछे आ जाते हैं, 2 आपको डोर्स मिलते हैं। ये सिंगल कैबिन या डबल कैबिन पिकअप ट्रक है, तो इसमें बाकी और कुछ साइड पे आपको मिलता नहीं है, जिसमें आपको इस एयर प्रेसर्स मिलते हैं, कंपनी फिटेड मिलते हैं रैप्टर्स के। ग्राउंड क्लियरेंस की मैं इसलिए मैंने आपको बताया कि बात नहीं करना चाहता क्योंकि गाड़ी का साइज़ इतना यूज है कि आप इसको जहाँ मर्जी ऑफ रोडिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें 6 ड्राइविंग मोड्स आते हैं जिसमें सैंड, स्नो और वाटर वगैरह, जहाँ पे भी आप इसको चलाना चाहते हैं आप इजीली इसको चला सकते हैं। बैक की तरफ आ जाते हैं दोस्तों, तो ये आपको एक ट्रंक स्पेस मिलता है। ट्रंक स्पेस जैसे ट्रेलर स्पेस कहते हैं, इसमें आप बहुत सारी चीज़ें आप इंस्टॉल कर सकते हैं। इस टाइम तो इसमें एक लेड लगी हुई है, लेकिन ये जब कंपनी से आता है तो ये ओपन होता है और इसमें आप अपना सामान वगैरह जो भी आप रखना चाहें वो रख सकते हैं। और काफ़ी एम्पल स्पेस आपको मिलता है जिसमें लाइट भी मिल जाती है आपको। फ्रंट पे इसकी बैक साइड पे 2 लाइट्स मिलते हैं जो कि इसकी जो ये लेड है जिसको
आप कहते हैं कैबिन स्पेस जो कहलाती है, उसको लाइट अप करने के लिए यूज़ होता है। पीछे आ जाते हैं तो पीछे आपको यूथ साइज़ की आपका डोर मिलता है ट्रंक का, और इसको आप ऐसे नीचे कर सकते हैं तो थोड़ी सी स्पेस आपको और बढ़ जाती है, और इस पर आप बैठ भी सकते हैं जितना मर्ज़ी आप इसमें वज़न डाल लें, कोई इशू आपको होता नहीं है। और यहाँ पे आपको ये खुल जाता है और यहाँ पे एक बार आपको निकल के आ जाती है, जो बार आप पकड़ के, जैसे अगर कोई ओल्ड एज बंदा है, किसकी उम्र ज़्यादा है, तो ईज़िली होता है, उसको पकड़ के आप ईज़िली आप जा सकते हैं। काफ़ी अच्छी स्पेस आपको यहाँ पे मिलती है दोस्तों। तो इसको करते हैं बंद, और ये फोर्ड की बैजिंग आपको पीछे ही मिलती है, रैप्टर की बैजिंग मिल जाती है। नीचे जो आपको बम्पर देख सकते हैं ड्यूल एग्जॉस्ट के साथ मिलते हैं, ये कंपनी फिटेड एग्जॉस्ट हैं, और इनकी पावर भी आपको, जब गाड़ी इंजन काफ़ी बड़े साइज़ का आता है तो आपको एक फील कराती है गाड़ी में बहुत ज़्यादा पावर है। लाइट की बात कर लेते हैं तो फोर्ड की लाइटिंग यही वो सिग्मा जो सेम शेप आपको आगे मिलती है, ऑलमोस्ट वैसे ही मिलती है पीछे भी। आप इसको देख सकते हैं, यहाँ पे आपको मिल जाती है ये जो सर्कुलर शेप में है, जिसे सिग्मा कह सकते हैं आप, सिग्मा शेप में मिलती है। बैक लाइट मिलती है आपको, जिसमें आपको ब्रेक लाइट, इंडिकेटिंग लाइट और रिवर्स लाइट वगैरह आपको मिल जाती है। नीचे आ जाते हैं तो पार्किंग सेंसर आपको बम्पर में मिल जाते हैं दोस्तों। उसके साथ ही आपको एक फुट के लिए जगह मिलती है, जिसके आप रख के आप ऊपर भी चढ़ना चाहे तो चढ़ सकते हैं। नीचे उसमें आपको यहाँ पे मिल जाती है नंबर प्लेट की जगह। यहाँ पे आपको कैमरा मिल जाता है, कैमरे के लिए एक्सेसिबिलिटी के लाइट आपको मिल जाती है कि लाइट अगर रात के टाइम पे आपने बैक करना है तो उसके लिए आपको इजीली आपको व्यू मिल जाता है। तो अब इसके इंटीरियर की तरफ चलते हैं दोस्तों, बाकी बातें करेंगे इसके इंटीरियर में आने के बाद सबसे बेहतरीन जो चीज़ इसमें फ़ील होती है, एक तो ये गाड़ी है लेफ़्ट हैंड साइड, राइट हैंड साइड नहीं है, क्योंकि अमेरिकन मॉडल है, अमेरिका से इंपोर्ट हुई है, कैलिफोर्निया मॉडल जिसे कहते हैं, अमेरिका से इंपोर्ट हुई है। तो इसमें आपको एक तो थोड़ा सा जो पाकिस्तान में हम चलाते हैं उससे थोड़ा सा डिफरेंट इसलिए फील होगा क्योंकि हम लोग राइट हैंड साइड गाड़ी चलाते हैं, ये लेफ़्ट हैंड साइड है। बहुत सारी चीज़ें इसकी लेफ़्ट हैंड साइड। अब जो मेन चीज़ थी जिसको आप फर्स्ट जनरेशन कहते हैं, या क्योंकि इसकी लुक थोड़ी सी चेंज है सेकंड जनरेशन में, और ये 2016 XLT मॉडल है, तो इसमें आते तो थे दोस्तों क्या कहते हैं, मेमोरी सीट्स भी आती थी, इसमें Bang & Olufsen का आपको साउंड सिस्टम भी मिलता था। लेकिन क्योंकि जिस वेरिएंट का मैं ये करने लगा हूँ, थोड़ी सी मुझे भी ज़रा एक थोड़ी सी हैरानगी है कि इसमें एक तो बैजिंग नहीं है Bang & Olufsen की, तो मैं यही कंसीडर करूँगा कि इसमें जो 10 स्पीकर आते हैं वो सोनी की हैं, क्योंकि फर्स्ट जनरेशन में सोनी के साथ इनका एक मुआहदा हुआ था जिसमें इन्होंने सोनी के साथ किया था। मेमोरी सीट इसमें मिलती नहीं है, जबकि मेमोरी सीट इसमें आती हैं 150 जो आता है F150 में। तो स्टार्ट मैं यही कर लेता हूँ कि सबसे पहले कि लेग रूम और हेडरूम के साथ गाड़ी को आप आगे पीछे 8 वे एडजस्ट कर सकते हैं, जैसे आप लोग करना चाहिए। लंबा स्पोर्ट भी आपको मिलती हैं, और सीट्स जो हैं इसकी AC सीट्स हैं और हीटेड सीट्स हैं, वेंटिलेटेड नहीं AC सीट्स कहलाती हैं, जिसमें अब बाकायदा फ़ैन लगा हुआ है। फ़ैन के साथ आपको फ़ील होता है कि यार अगर आप ज़्यादा गर्मी है तो आप लोगों को ज़रा बेहतरीन कंफर्ट फील कराती है। लेग रूम काफ़ी एम्पल है, और अगर कोई छोटे साइज़ का यानी कि जिसकी हाइट वगैरह छोटी है तो यहाँ एक ये बटन दिया हुआ है जिसको आप अपनी ये पैडल्स वगैरह ये आगे पीछे ईज़िली कर सकते हैं। थोड़ा सा आपको कंफर्ट मिल जाता है कि अगर आपकी हाइट छोटी भी है तो आप इसको अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। अब डोर की बात मैं कर लेता हूँ। डोर में जो सबसे बेहतरीन चीज़ मुझे लगी वो इसका डोर हैंडल लगा, कि आप हैंडल पकड़ते के साथ ही आप इसके डोर हैंडल के साथ आप इसको लॉक अनलॉक कर सकते हैं। बहुत ही कन्वेंशनल, बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से प्लेसिंग की गई है। क्रोम का बहुत कमाल का इस्तेमाल किया गया है। ये एक मटेरियल यूज़ किया गया जो कि लगता कार्बन फाइबर की प्रिंटिंग टाइप का है, लेकिन कार्बन फाइबर नहीं है। इसकी जो प्लेसमेंट है आपकी विंडोज़ के कंट्रोल की, वो भी बहुत अच्छी जगह पे है, आपके हैंड के एक्सेसिबल है। तो आपकी ये सारी विंडोज़ के कंट्रोल यहाँ मिलते हैं, और साथ में आपको जो आपका साइड मिरर्स के कंट्रोल मिलते हैं। नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पे आपको लॉक और अनलॉक की कंट्रोल्स मिल जाते हैं। छोटी सी एक पॉकेट आपको यहाँ पे मिलती है जिसमें आप कीज़ वगैरह जो आप रखना चाहें रख सकते हैं। पेपर्स के लिए दोस्तों आपको पॉकेट मिल जाती है। यहाँ पे इधर आ जाते हैं तो छोटी सी एक पॉकेट और मिलती है। बड़ी ही स्पेस का इस्तेमाल कमाल तरीके से किया गया। आपको एक कप होल्डर मिल जाता है, साथ स्पीकर की जगह मिल जाती है। स्पीकर का मैंने आप लोगों को इसलिए बता दिया कि थोड़ी सी कन्फ्यूजन मुझे भी थी, कि क्योंकि जो मुझे आइडिया था, क्योंकि ये शेप में आता है Bang & Olufsen का, लेकिन इसमें क्योंकि बैजिंग नहीं है, इस तरह कुछ नहीं है, तो मैं इसको सोनी का ही कंसीडर करूँगा। अगर मैं ये गलती कर रहा हूँ तो कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं जिन लोगों ने रैप्टर रखा हुआ है। अंदर आ जाते हैं तो आपको यहाँ पे एक हैंडल मिलता है जो कि आपको इन एंड आउट के लिए बहुत ज़बरदस्त आपको फिजिबिलिटी प्रोवाइड करता है। क्रोम की बड़ी खूबसूरत सी आपकी AC के वेंट्स के साथ काम किया गया। नीचे आते हैं तो 2 लाइट्स के आपको मिलते हैं, दोनों साइड मिरर्स की लाइट के, दोनों साइड मिरर्स की लाइट के आपको बटन मिल जाते हैं, जो कि बीम है एक किस्म की, छोटी स्मॉल लाइट नहीं है, जो कि आपकी साइड की विजिबिलिटी को बहुत इजी बनाती है रात में। यहाँ पे सेंटर में आते हैं तो एक सर्कुलर डायल शेप आपको मीटर की लाइट के लिए, और मीटर की लाइट कह रहा हूँ जो आपकी फ्रंट हेडलैम्प्स हैं
उनके लिए आपको मिलता है, जिसके साथ यहाँ पे फॉग लैंप्स मिल जाता है। ये नीचे ट्रंक की जो लाइट है उसके लिए मिल जाता है। और ये 2 साइड की जो आपको देख सकते हैं, आपके मीटर की जो इल्यूमिनेशन है उसको कम ज़्यादा करने के लिए आपको मिलता है। और इसका मैं दिखाता चलूँ, आप ये डिमिंग कर सकते हैं नीचे से, और यहाँ पे आप इसको फुल कर सकते हैं। जिस तरीके से आपने एडजस्ट करना आप कर सकते हैं। मीटर पे आ जाते हैं दोस्तों। साथ ही एक सेंटर में आपको TFT मिलती है, बहुत ही प्यारी है। ज़्यादा कोई इस तरह का कोई उसमें जमघट्टा नहीं डाला हुआ चीज़ों का, लेकिन जो आपकी चीज़ें आपको मिलनी चाहिए उस हिसाब से, जिसमें टायर पर प्रेशर मॉनिटर है, आपका डिजिटल स्पीडोमीटर आपको मिल जाता है, आपके इंजन की इन्फॉर्मेशन मिलती है, जिसमें आपको परसेंटेज ऑफ ऑयल लाइफ मिल जाता है। ये सबसे बेहतरीन है, क्योंकि पाकिस्तान में हम लोग गाड़ी चलाते रहते हैं, ऑयल का ख्याल बिल्कुल नहीं रखते। इंजन के आवर्स मिल जाते हैं, कितना इंजन चला है, आइडल कितना चला है, आइडल कितना रहा है, 1 की कितने हिसाब से आपको रेंज मिल जाता है एम्प्टी होने के, आपकी जो आपका जो फ्यूल टैंक है उसमें कितना पेट्रोल है, कितना आप सफ़र कर सकते हैं। इसमें आप लोगों को ट्रांसमिशन का टेम्परेचर मिल जाता है, जो ट्रांसमिशन ऑयल का टेम्परेचर है। ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं दोस्तों जो कि नॉर्मल गाड़ियों में आपको नहीं मिलती। बात करते हैं इसके मीटर में, आपको इंडिकेशन बड़ी ही खूबसूरत तरीके से आपको सेंटर में दे दी गई है, गियर की इंडिकेशन, जो कि बजाय इसके कि डिजिटली आपको दिखती है कि आप चेंज करो मिलती है, आपको यहीं पे पता चल जाता है कि आपका गियर इसमें किस उसमें है। 2 मीटर मिलते हैं आपको, डिजिटल नहीं है, एनालॉग है, जिसमें राइट साइड पे आप लेफ्ट साइड पे आपको RPM मिलता है, राइट साइड पे आपको स्पीडोमीटर है, जिसकी टॉप स्पीड जो है इसमें आपको मिलती है 200 किलोमीटर, और माइल में जाए तो 120 माइल्स पर आवर के हिसाब से। ऊपर थोड़ा सा और आ जाते हैं तो आपको बहुत सारे गेजेस मिलते हैं, जिसमें आपको फ्यूल का गेज मिलता है, हॉट एंड कोल्ड का गेज मिलता है, आपके पानी वगैरह का गेज मिलता है, आपके ऑयल की उसका लो एंड हाई का गेज मिल जाता है। बात कर लेते हैं इसके स्टीयरिंग व्हील की। स्टीयरिंग व्हील भी इसका वेंटिलेटेड है दोस्तों, और अपने हिसाब से आप इसको 3 मोड में एडजस्ट कर सकते हैं, ड्राइविंग मोड, जिस तरीके से भी आप करना चाहें। कि अगर आप स्पोर्ट्स मोड में चला रहे हैं तो थोड़ा सा ज़रा हैवी हो जाएगा, क्योंकि आपको स्पीड ज़्यादा चाहिए होती है। कंफर्ट मोड में चला रहे हैं तो आपको थोड़ी सी सॉफ्टनेस फील कराएगा। तो जिस हिसाब से भी आप इसको गाड़ी को चला रहे हैं आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। स्टीयरिंग व्हील्स के कंट्रोल बड़े ही ईजीली एक्सेसिबल है, जिसमें आप लोगों को यहाँ पे आप अपना क्रूज सेट कर सकते हैं, उसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पे आपको आपकी मल्टीमीडिया की है, जैसे फ़ोन वगैरह आपने उठाना है, पिक करना है, बोलना है, किस हिसाब से है। या आपकी TFTs जो मैंने आपको बताया कि मीटर में आपको किस तरीके से कंट्रोल करना है, उसके कंट्रोल्स हैं। यहाँ पे आपको वॉल्यूम के कंट्रोल मिलते हैं। जो क्रूज़ के कंट्रोल है ना, वो बहुत इजीली एक्सेस है, और आपके लेफ़्ट साइड पे आपको मिलते हैं, ताकि आप इजीली आप इसको चला सकें। सेंटर की तरफ आते हैं। उस तरफ आने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूँगा अपने कैमरामैन से कि वो दूसरी साइड पर आए, ताकि आपको बहुत क्लैरिटी से आपको चीज़ें देख सकें। स्टार्ट में मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि इस गाड़ी में सेफ्टी के लिए 6 एयर बैग्स दिए गए हैं। गाड़ी 4 पैसेंजर गाड़ी है, और उनके लिए 6 एयर बैग्स का इजाफा बहुत ज़बरदस्त है। वो इस सेंस में कि क्योंकि इसमें हर पैसेंजर का ख्याल रखा गया, उसकी सेफ्टी का। ऑफ रोडिंग व्हीकल है, कहीं भी गिर सकती है, कुछ भी एक्सीडेंट हो सकता है, पलट सकती है, तो इस लिहाज से हर तरीके से, हर तरह से आपके पैसेंजर का ख्याल रखा गया है। इधर से आपको मैं बताता चलूँ, सबसे पहले यहाँ पे एक बटन मिलता है, जो कि इसको आप ऑन करते हैं तो आपकी पीछे से विंडो ओपन हो जाती है, जो कि बैक विंडो है। कि अगर आपने ट्रेलर में किसी से बात करनी है, कोई बैठा हुआ है, उससे कुछ कहना है, तो आप इसको ऑन ऑफ करके ओपन क्लोज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको मून रूफ मिलती है, मून रूफ कह लें इसको, या आपको पैनोरामिक रूफ कह लें, क्योंकि ये ओपन हो जाती है। दोनों है, दोनों स्प्लिट होती हैं, दोनों आप ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे आते हैं तो इसके कंट्रोल मिल जाते हैं दोनों के आपको एक साथ। इधर आपको सन ग्लासेस होल्डर मिल जाता है, 2 रीडिंग लाइट मिल जाती है। यहाँ पे आपको 6 स्विचेस मिल जाते हैं, जिसमें आप लोगों को यहाँ पे आपकी लाइट्स वगैरह के ये रीडिंग लाइट ऑन ऑफ करना है तो आपने यहाँ पे मिल जाते हैं। आपने सिंगल करना है इसको, और इन स्विचेस को आप आफ्टरली, यानी कि कोई चीज़ अगर आपने बार लाइट वगैरह इंस्टॉल करनी है तो आप उसके लिए भी यूज़ कर सकते हैं, निकाल सकते हैं इनको और यूटिलाइज़ कर सकते हैं। ये एक बहुत अच्छी चीज़ है जो फोर्ड आपको ऑफ़र करता है। ऑटो डिमिंग मिरर आपको मिल जाता है, और इसमें आपको पीछे से लाइट आने वाली रिफ्लेक्ट हो जाती है। और नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पे एक पॉकेट मिलती है। यहाँ पे जिस तरह आप टिश्यू रख सकते हैं या कोई भी चीज़ रख सकते हैं। यहाँ स्पीकर आपको मिल जाता है। थोड़ी सी और नीचे आ जाते हैं तो 2 AC के वेंट्स आपको मिलते हैं, सेम कट के और सेम साइज़ के हैं, चारों के चारों AC के वेंट्स हैं, और प्लेसिंग बड़ी ज़बरदस्त है। क्रोम का बहुत ज़बरदस्त इस्तेमाल किया गया है। सेंटर में आपको LCD मिलती है, जिसका साइज़ काफ़ी बड़ा नहीं है, क्योंकि गाड़ी का साइज़ काफ़ी बड़ा है, उस लिहाज से मैं कहूँगा कि इसका साइज़ काफ़ी बड़ा नहीं है। लेकिन इसमें आपको सारी ऐप्स मिल जाती हैं, जिसमें एंड्रॉयड ऑटो आपको प्रेफरेंस के साथ मिल जाता है, वॉइस कमांड मिल जाती है, वैले मोड मिल जाता है, व्हीकल हर तरीके से आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। इसमें साउंड वगैरह, ब्लूटूथ वगैरह, हर चीज़, माइक वगैरह का बड़ा ज़बरदस्त इस्तेमाल। यहाँ पे पैसेंजर एयर बैग के लिहाज से आपको यहाँ पे इंडिकेशन मिलती है। यहाँ पे आपको मिल रहा है पैसेंजर एयर बैग ऑन है, और इसमें ऑफ़ करना है जिस हिसाब से भी है।
नीचे आपको आपके मीडिया कंट्रोल के बटन मिल जाते हैं, जिसमें आपको ये ट्यून करने के लिए आपका अपना रेडियो ट्यून करना है या कोई भी साउंड ट्यून करना है, उस हिसाब से यहाँ पे वॉल्यूम बटन मिल जाता है और ये मीडिया की आपकी कंट्रोल मिलते हैं। यहाँ पे आ जाते हैं, आपके लेफ़्ट साइड पे आपको मिलता है आपको 4x4 का, जिसमें 2H 4H 4L, जिसमें भी आप इसको सेट करना चाहे कर सकते हैं। आपका ट्रेलर बैकअप के लिए आपको लाइट मिलती है कि अगर आपने कोई ट्रेलर लगाया हुआ है उसकी अगर आपको ब्रेकिंग लाइट आपको ऑन करनी है तो उसके लिए आप यहाँ से ऑन कर सकते हैं। नीचे आ जाते हैं तो आपको आपके एसी के कंट्रोल मिल जाते हैं, जिसमें आप दोनों जो आपकी हीटेड सीट हैं, हीटेड और फ़ैन एसी सीट्स कहलाती हैं इसको, जिसको आप लोग बाज़ औक़ात लोग वेंटिलेटेड भी कहते हैं, लेकिन वेंटिलेटेड नहीं, एसी सीट्स हैं। इस तरफ आ जाते हैं लेफ़्ट साइड पे, राइट साइड पे, तो आपके यहाँ पे चार्जिंग डॉक मिल जाता है 12 वोल्ट का, और यहाँ पे आपको एक स्विच मिल जाता है। इस स्विच का फ़ायदा ये है कि आप पैसेंजर जो है या बैठे बैठे अपना लैपटॉप वगैरह या मोबाइल वगैरह चार्ज करना चाहे तो कर सकता है। थोड़ी सी और नीचे आते हैं, पहले तो ग्लव बॉक्स में आपको थोड़ा सा बताता चलूँ। इसके ग्लव बॉक्स का साइज़ काफ़ी बड़ा है और 2 डिवाइड हुए हुए हैं, जिसमें आप पेपर्स वगैरह रख सकते हैं, ग्लव्स रख सकते हैं। थोड़ी सी नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको एक स्पेस मिलती है, जिसमें 2 USB जो आपके चार्जिंग डॉक मिल जाते हैं, और आप यहाँ रखना चाहें तो अपना मोबाइल वगैरह या कोई वॉलेट वगैरह रख सकते हैं। यहाँ पे भी आपको एक स्पेस मिलती है, स्पेस में आप कोई भी डॉक्यूमेंट्स रखना चाहें या मोबाइल भी रखना चाहें, जैसा अब ये लाइटर पड़ा है तो लाइटर रखना चाहें रख सकते हैं। 2 कप होल्डर्स आपको मिलते हैं, जिसमें आपको एक एश ट्रे मिल जाती है, इसको आप ओपन कर सकते हैं। और यहाँ पे आ जाते हैं तो आपको आपके गियर का नॉब मिल जाता है, जिसमें आपको आप ट्रिप्टॉनिक भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 6 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ ही आती है, और इसमें अगर आपने ट्रेलर को फिट किया तो उसका भी एक बटन है कि अगर आपने ट्रेलर पीछे लगाया हुआ है तो उसको किस तरीके से एडजस्ट करना है। नीचे और आ जाते हैं तो यहाँ पे आपको एक मिल जाती है स्पेस, जिसमें आपको काफ़ी एम्पल स्पेस मिलती है। यहाँ पे आप कुछ रख सकते हैं रखना चाहें तो, और यहाँ पे भी रख सकते हैं। ये थोड़ी सी एक ट्रे मिलती है, जिसमें आपने मोबाइल वगैरह रखना है, कोई चीज़ें रखनी है, ग्लासेस वगैरह रखनी है, तो काफ़ी एम्पल स्पेस आपको मिलती है। इसका साइज़ काफ़ी बड़ा है कि दोनों पैसेंजर और ड्राइवर दोनों अगर आप इसको यूज़ करते हैं तब भी काफ़ी एम्पल स्पेस आपको मिल जाती है। थोड़ी सी और पीछे आते हैं तो आपको 2 कप होल्डर्स मिलते हैं पिछली सीट के लिए, जो पिछले पैसेंजर्स हैं, और उस हिसाब से है। सनवाइजर्स की बात कर लेते हैं तो यहाँ आपको वैनिटी मिरर्स मिल जाते हैं, लेकिन विदाउट लाइट मिलते हैं। इनका साइज़ भी काफ़ी बड़ा है, क्योंकि गाड़ी का साइज़ ही काफ़ी हो जाए तो उस हिसाब से काफ़ी बड़े साइज़ की आपको मिलती है। कंफर्ट और फील की बात कर लेते हैं दोस्तों, कंफर्ट और फील की बात कर लेते हैं तो गाड़ी आपको बहुत वेलकमिंग देती है। आपकी सीट की कुशनिंग बहुत ज़बरदस्त है, और सीट क्योंकि लेदर सीट्स कहलाती हैं, आपका स्टीयरिंग आपको वेलकम करता है कि यार गाड़ी स्पेशली आपके लिए ही बनी है, आप ही के कंट्रोल में, हर चीज़ की एक्सेस आपके पास है। अब इसकी बैक सीट की तरफ चलते हैं। बैक सीट में आपको स्पेस के बारे में बताते हैं। बैक सीट में आप लोगों को मैं थोड़ी सी चीज़ें बताता चलूँ कि एक तो इसकी पिछली सीट की कुशनिंग अच्छी है कि 2 पॉकेट्स मिलती हैं, और अगर आपकी लेग रूम यानी कि आपको ज़्यादा चाहिए तो काफ़ी एम्पल आपको लेग रूम मिल जाता है, आप इजीली इसको बैठ सकते हैं। 3 सीट्स हैं ये, लेकिन थोड़ी छोटी है, बल्कि डिवाइड ही कर लें आप इसको, और ये स्प्लिट के साथ है, 60-40 के स्प्लिट के साथ है ये सीट। ये एक अलग हो जाती है और ये दोनों बहुत साथ हैं। थोड़ी सी फीचर्स जो मैं आपको बताता चलूँ, इसमें एक वूफर लगा हुआ है और ये सेपरेट है, इसमें कोई आपको वायर वगैरह अभी नहीं लगी हुई, इसको यूज़ कर सकते हैं। स्लिम वूफर कहलाता है ये। यहाँ पे पिछले पैसेंजर के लिए 2 चार्जिंग डॉक दिए गए हैं, जिसमें एक ये आप चार्जर लगा सकते हैं कि स्विच के लिए जगह दी गई है। एसी के कंट्रोल्स जो हैं, पीछे एसी के वेंट्स दिए गए हैं, दोनों कंट्रोल्स नहीं है, एसी के वेंट्स दिए गए हैं। और ऊपर बात कर ले तो रीडिंग लाइट आपको यहाँ मिलती है दोनों पैसेंजर्स के लिए, पीछे दोनों पैसेंजर आप यूज़ कर सकते हैं। विंडो जो है आपकी, जो ये पैनोरामिक रूफ, उसकी साइज़, उसकी प्लेसमेंट इतनी ज़बरदस्त है कि लाइट दोनों पैसेंजर जो पीछे बैठे हुए हैं उनके लिए ईजिली हो जाती है, लाइट उनको ऊपर मिल जाती है। और ये 2 हैंडल्स आप लोगों को दोनों इन एंड आउट के लिए आपको मिलते हैं। और डोर का साइज़ अगले से थोड़ा सा छोटा है, लेकिन उसकी प्लेसमेंट अच्छी है। विंडोज़ के कंट्रोल यहाँ पे मिलते हैं आपको, पीछे स्पीकर, और ऑलमोस्ट कॉपी किया हुआ है सेम टू सेम जो फ्रंट वाला है, सेम बैक पे। मैंने आपको बताया कि इसका जो आपका हैंडल है वो बहुत ज़बरदस्त है, प्लेसिंग अच्छी है। ये विंडो आपको मिलती है, जो मैंने आपको बताया था कि स्टार्ट में, कि ये इसको आप ऑन ऑफ कर सकते हैं, ओपन क्लोज कर सकते हैं। ये 3 आपको हेडरेस्ट मिल जाते हैं। एक ये बच्चा हेडरेस्ट है, लेकिन 2 बड़े हैं, तो इसमें बच्चा आप इजीली बिठा कर ले जा सकते हैं। अगर आपने कोई चीज़ पीछे रखी हुई है या सीट में बंदे बैठे हुए हैं, कोई सामान रखा हुआ है, तो आप यहाँ उनसे बातचीत कर सकते हैं। तो अब दोस्तों इसके इंजन सेक्शन की तरफ हम चलेंगे। इंजन में देख लेंगे कि क्या क्या चीज़ें आप लोगों को मिलती हैं। लेग रूम, हेडरूम का ऑलमोस्ट सारा कुछ मैंने आपको बता दिया, तो इंजन की तरफ चलते हैं। इंजन की बात कर लेते हैं दोस्तों। तो थोड़ी सी ज़रा मैं बैक हिस्ट्री इंजन की तरफ भी आपको लेता चलूँ कि F150 सीरीज़ का, जैसे मैंने स्टार्ट में बताया था कि आपको इसकी 14, 12, 13, 14 जनरेशन आ चुकी हैं, लेकिन जो रैप्टर सीरीज़ है वो 2010 में इंट्रोड्यूस की थी, उसकी अभी तक 3 जनरेशन आ चुकी हैं।
2010 से लेकर 2014 तक जो है फर्स्ट जनरेशन आई थी, जिसमें 6.2 और 5.4 6 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ आया था। लेकिन 2014 के बाद रैप्टर को डिसकंटिन्यू कर दिया गया था। रीज़न मुझे नहीं पता क्या रीज़न थी, लेकिन उसके बाद XLT और XL जो वेरिएंट जो थे ना, फोर्ड ने F1 सीरीज़ में एंड F150 सीरीज़ में स्टार्ट किए थे, जिसका हम रिव्यू करें। ये XLT है, इसमें 5.0 और 6 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ ये आया था। लेकिन पता नहीं फोर्ड को फिर क्या सूझी, 2017 में दोबारा से रैप्टर सीरीज़ को स्टार्ट कर दिया गया था और उसमें जो है एल्युमिनियम बॉडी यूज़ की गई थी और जो है इसका वज़न भी ऑलमोस्ट 500 पाउंड जो है कम कर दिया गया था और हॉर्स पावर भी बढ़ा दी गई थी। तो अब जो जिसका हम लोग रिव्यू करें 5.0 है, लेकिन जो 2017 में सेकंड जनरेशन आया था, उसमें जो इंजन साइज़ आया था वो 3.5 था, 10 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ ट्विन टर्बो था। 5.0 के साथ ही इसकी जो हॉर्स पावर है वो काफ़ी अच्छी है, 400 प्लस चली जाती है हॉर्स पावर और आपको काफ़ी एम्पल जो है आपको पावर देती है, टॉर्क प्रोड्यूस करती है और आपको फील कराती है कि बीस्ट साउंड प्रोड्यूस करती है। और 6 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ है, तो इसके गेयर लेवल जो हैं वो थोड़े से ज़्यादा वक्फे से हैं, तो इसका जो इफेक्ट आता है वो इसकी फ्यूल एवरेज के ऊपर आता है। जो सेकंड जनरेशन आई थी उसमें क्योंकि 10 स्पीड ऑटोमेटिक था, तो उसकी गेयर रेशियो थी बहुत छोटी सी थी, जिसमें आपको फ्यूल एवरेज बहुत अच्छी मिल जाती थी। मैंने आप लोगों को ऑलमोस्ट इसकी हिस्ट्री बता दी है। अब जो है जो लेटेस्ट जो आ रहा है 2021 के बाद से जो लॉन्च है, तो ये इलेक्ट्रिक उसमें भी चला गया, इलेक्ट्रिक ट्रक के ऊपर भी चला गया। लेकिन फ्यूल एवरेज के बारे में बात करना, इस जैसे यूज साइज़ के ट्रक है, ये इसकी बिस्ती के हिसाब से ही होगा कि इंसल्ट करना होगा कि यार इतनी हैवी मशीन के लिए आप फ्यूल एवरेज को काउंट कर रहे हैं। तो हॉर्स पावर वगैरह ऑलमोस्ट मैंने आपको इंजन सेक्शन में सब कुछ ही बता दिया है। फ्यूल एवरेज जो विद इन सिटी है, जबकि बनता नहीं है सवाल, लेकिन विद इन सिटी आपको ये 4, 5, 6 इन 3 फिगर्स के दरमियान ये आपको देता है, क्योंकि हमारे जो कंट्री का जो फ्यूल है वो बहुत लो क्वालिटी का है। लेकिन हाँ, अगर जो अमेरिकन फिगर्स काउंट किए जाएँ तो 6-7 तक भी जाते हैं, लेकिन ये पाकिस्तान में 5-6 से ज़्यादा नहीं है। लेकिन अगर लॉन्ग पे चले जाते तो ये एवरेज आपको 6-7 भी दे देता है। गाड़ी का साइज़ इतना ह्यूज है कि अगर दूसरी कोई गाड़ी इसके सामने खड़ी हो जाए तो वो इसके सामने छोटी सी बच्ची लगती है, या कह लें कि क्योंकि इसका साइज़ लैंड क्रूज़र से भी बड़ा है। जो LC300 है जो लेटेस्ट आई है, उससे भी इसका साइज़ काफ़ी बड़ा है। प्राइस की थोड़ी सी बात कर लेते हैं दोस्तों। तो प्राइस इसकी जो है आजकल जो मार्केट चल रही है, क्योंकि ये XLT है, रैप्टर नहीं है, तो ये 25 मिलियन से 30 मिलियन तक आपको कहीं भी कॉस्ट कर सकती है, क्योंकि प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी हैं। इंपोर्ट जो है आपको पता है मोस्टली बैन हो चुकी है, 99% बैन ही है ऑलमोस्ट। लेकिन जो रैप्टर सीरीज़ है वो आपको इससे भी ज़्यादा प्राइस में मिलता है, जिसको आप 30 मिलियन से स्टार्ट करके 40 मिलियंस तक चली जाती है उसकी प्राइस। डिपेंड ऑन करता है कि कंडीशन क्या, आप इंपोर्ट कहाँ से कर रहे हैं। और पार्ट्स की मैं बात कर लूँ तो पार्ट्स पाकिस्तान में क्योंकि ये गाड़ी अवेलेबल नहीं है, बनती नहीं है, तो पार्ट्स आपको इसके दुबई से इजीली एक्सेस हो जाते हैं। दुबई से आप मंगवा सकते हैं, सस्ते पार्ट्स हैं, ज़्यादा महंगे नहीं हैं, आ भी जल्दी चले जाते हैं एज़ कम्पेयर टू अगर आप कैलिफोर्निया या अमेरिका से मंगाएंगे तो थोड़ा ज़रा टाइम ज़्यादा लगता है। दुबई में इसकी हर चीज़ आपको मिल जाती है। तो अगर किसी ने बाय भी करना है, खैर आज तो ये फॉर सेल नहीं है, लेकिन अगर इन फ्यूचर ये फॉर सेल हुआ तो ये मोहसिन भाई का नंबर हम आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में अभी भी दे देते हैं। अगर आप पूछ लीजिएगा उनसे कि कब ये सेल हो सकता है। अभी के लिहाज से जब हम इसका रिव्यू करें तो ये फॉर सेल गाड़ी नहीं है, लेकिन अगर आपकी किस्मत आपको मिलना चाहिए, आपको लेना चाहते हैं, तो ये हो सकता है इन फ्यूचर फॉर सेल हो। तो कमेंट में और डिस्क्रिप्शन में नंबर होगा, आप इसको कॉल करके पूछ लीजिएगा। आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो इंशाल्लाह आप लाइक ज़रूर करेंगे, ये मैं उम्मीद करता हूँ। और चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरे से हो सकता है कुछ गलतियाँ हो गई हों तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, अगर मैं कुछ मिस कर गया हूँ तो। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा दोस्तों। इस तरह की और यूथ साइज़ की गाड़ियाँ लेके दोबारा हाजिर होंगे इंशाल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।